अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ मोहम्मद हमाद एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिकल हब। आज की वीडियो में हम कफ़ केयर सिरप के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि कफ़ सिरप है, लेकिन अगर इसकी फॉर्मुलेशन की बात करें, यानी इसमें जो ड्रग्स वगैरह यूज़ हुई हैं उसकी बात करें, तो हमें पता चलता है कि ये ना सिर्फ कफ़ के लिए बल्कि किसी भी किस्म की एलर्जी के लिए, इसके अलावा अगर बुखार है आपको उसके लिए, और इसके अलावा अगर आपको चेस्ट इन्फेक्शन है, चेस्ट का कोई मसला है या नज़ला ज़ुकाम है, तो इस कंडीशन में भी इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। इसकी फॉर्मुलेशन में बेसिकली अमोनियम क्लोराइड यूज़ होता है। अमोनियम क्लोराइड जो है ये एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे इस्तेमाल होता है, यानी एक्सपेक्टोरेंट जो है किसी भी ऐसी ड्रग को कहा जाता है जो कि हमारे गले में या हमारे एयरवेज में, यानी सांस की नाली में मौजूद जो बलगम होता है, जो म्यूकस होता है, उसको थिन करती हैं, ब्रीक करती हैं, यानी उनको पतला करती हैं, ताकि जब हम खांसी करें तो खांसी के ज़रिए वो ईज़िली एक्सक्रीट आउट हो जाए, यानी मुंह के ज़रिए हम उसे बाहर निकाल दें। इसके अलावा इसमें सोडियम सिट्रेट यूज़ होता है। सोडियम सिट्रेट जो है ये बेसिकली ये भी लंग्स के मसाइल के लिए या गले के मसाइल के लिए जो है, यानी सांस से रिलेटेड जितने भी हमारे ऑर्गन्स हैं उसके लिए ये इस्तेमाल होता है। सोडियम क्लोराइड बेसिकली क्या करता है कि अगर हमारे लंग्स में रेशा वगैरह है या हमारे गले में रेशा है या हमारे नाक में रेशा है, तो उसको थिन करता है, उसको पतला करता है, जिसकी वजह से वो एक्सक्रीट आउट हो जाता है, निकल जाता है खांसी से, और हमारा गला जो है, हमारा नाक जो है वो साफ़ हो जाता है। इसके अलावा इसमें जो तीसरी ड्रग यूज़ हुई है वो है क्लोरफेनिरामाइन मैलेट। ये जो ड्रग है बेसिकली ये एलर्जी कंडीशन में जो एलर्जी कंडीशंस होती हैं, यानी अगर आपको एलर्जी है तो इन कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए भी इस्तेमाल होती है। इसके अलावा ड्राई कफ में भी ये इजीली इस्तेमाल होती है। ये जो सिरप है बेसिकली इसको ड्राई और वेट कफ दोनों में जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर आपको कोई फ़ीवर है, अगर सर्दी की वजह से आपका बुखार है या आपका नाक बंद हो गया है या नाक आपका बहता है, इसके अलावा अगर आपको गले में इचिंग है, यानी अगर आपको गले में ख़ारिश हो रही है या आँखें आपकी रेड हो गई हैं, आँखों में ख़ारिश हो रही है, तो इस कंडीशन में ये जो ड्रग है वो इस्तेमाल की जाती है। अगर हम बात करें सिरप की, कफ केयर की, तो बेसिकली इसमें जो फॉर्मुलेशन यूज़ हुई है, अगर उसको देखते हुए हम बात करें तो हमें पता चलता है कि ये ना सिर्फ कफ के लिए बल्कि बुखार के लिए भी इस्तेमाल होता है। इसके अलावा चेस्ट इन्फेक्शन के लिए भी और नज़ला ज़ुकाम के लिए भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। कफ केयर जो है बेसिकली बच्चों और बड़ों में दोनों में इस्तेमाल किया जाता है। बड़ों में जो बेसिकली इसे 3 से 4 दफ़ा इस्तेमाल किया जाता है एक दिन में, लेकिन बच्चे जो 6 साल से ज़ायद उम्र के बच्चे हैं उनमें दिन में 2 दफ़ा इसे इस्तेमाल किया जाता है। 6 साल से जो कम उम्र बच्चे हैं उनके लिए डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस सिरप को इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इसमें क्लोरफेनिरामाइन मैलेट है। ये जो ड्रग है बेसिकली ये एलर्जी के लिए इस्तेमाल होती है और इससे जो है वो नींद भी आती है। तो इसलिए इस ड्रग को जो है वो डॉक्टर की मर्ज़ी के मुताबिक जो है इस्तेमाल करना चाहिए छोटे बच्चों में। ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।